हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे जिन लोगों को बार बार खांसी जुकाम हो जाता है, थोड़ी सर्दी लगने के बाद खांसी जुकाम बढ़ जाता है, गले में खराश हो जाती है, गला बैठ जाता है। दोस्तों, उन लोगों के लिए बहुत ही ख़ास दवा मैं आज बता रहा हूँ, नोट कर लीजिएगा। आपको मुलेठी लेनी है 100 ग्राम। उसको 1 गिलास पानी में या आधे लीटर पानी में रात में भिगो कर रख दीजिए और सुबह में उसको इतना खौलाइए कि वो 250 ग्राम रह जाए। उसके बाद उस पानी को छान कर पी लीजिएगा। इंशाल्लाह खांसी जुकाम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, मुलेठी के और बहुत सारे फ़ायदे हैं जिनकी बात मैं दूसरी वीडियो में करूँगा, तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।